तो हेलो एवरीवन, ये वीडियो हमारा होंडा का है। होंडा ये ड्रीम यूगा गाड़ी खड़ी हुई है हमारी। इसमें क्या हुआ रहा, आपने साउंड सुना ही होगा। शॉर्ट वीडियो डाला हुआ हमारा इसका। क्रैंक वगैरह इसकी जाम हो गई थी। इसकी कनेक्टिंग राड ही रही, ये होती है इसकी राड, कनेक्टिंग राड वाला पिस्टन सीज हो गया, रही पड़ा हुआ है इसका ये। और प्लस ये बैरिंग वगैरह आते हैं ये, इसके हम करवा दिए चेंज। दोनों बैरिंग डल चुके हैं इसकी, ये बैरिंग और राड इसकी डली हुई ये वाली हमारी। तो आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर करें। और आपकी जो भी प्रॉब्लम हो तो हमसे पूछ सकते हैं कमेंट के। तो अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं अपन कि हमने गैसकेट लगा के रख दी है। इसमें वाइड वाली गैसकेट होती है जो थोड़ा सूख जाए, अच्छे से पकड़ ले। गैसकेट लगाते हैं अपन। ये रही एनाबॉन्ड की, आपको मार्केट में मिल जाएगी, 30 रुपये की मिल जाएगी आपको। ये रहा इसका अंदर का पैकेट, ठीक है। और रही बात इसकी पार्ट्स की, पार्ट्स हम डाल चुके हैं, शॉर्ट वीडियो इसका। ये रहा इसका ब्लॉक, कितने का ब्लॉक है, 3434 रुपये का ब्लॉक है। ड्रीम योगा ये रहा ब्लॉक इसका, ये हैगा। ये रहा इसका ब्लॉक ड्रीम योगा का। और ये रहा इसका पिन, डबल पिन लॉक, सेंसर की पैकिंग। ये रहा पिस्टन, स्टैंडर्ड साइज़ कंपनी का। तो गाइस इसका हम गैसकेट तो लगा चुके हैं इसमें, और इसमें लगाएंगे गैसकेट, और गैसकेट लगा के लगाएंगे पल्ला। सिंपल सा प्रोसेस इसका। मैं सब चेक कर लेना गेयर वेयर से फ्री है कि नहीं, क्रैंक बैरिंग वगैरह किक की साफ सब बराबर बैठा होना चाहिए, इसमें सब होना चाहिए फ्री। और इसमें वाटर होती है फिक्स वाली हमारी, इसमें भी होती है वाटर फिक्स वाली। तो इसमें लगाएंगे पल्ला ताकि हल्की हल्की इसमें लीकेज वगैरह ना आए, क्योंकि आजकल जितनी बाइक आ रही है हमारी BS6 या 4 वाली, ज़्यादातर सेंटर पल्ले में पैकिंग वगैरह नहीं आ रही इसमें। तो इसमें हम लगाते हैं गैसकेट ताकि लीकेज वगैरह और सीपेज वगैरह ना आए, और हमारा उसमें ऑयल लीक वगैरह ना करे। हल्का हल्का लगा देते हैं अपन, अगर नहीं भी लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं उसमें, फिर भी अपन लगा देते हैं, वही लीकेज वगैरह या सीपेज वगैरह ना आए। तो इसको हम गैसकेट को एनाबॉन्ड आपको दिखाए थे वो लगा रहेंगे, और उसके बाद हम पल्ले को फिट कर देंगे। सिंपल सा प्रोसेस है इसका। मैं गैसकेट और लगा दिया अपने पंडलों में, थोड़ा कुछ देर सुखाना है इसको, हल्का सा 2-4 मिनट या 5 मिनट। उसका हमें पल्ला फिट कर देना है, जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में। और उसके बाद ब्लॉक के कैसे फिट करेंगे, कंपनी की रिंग सेटिंग क्या होती है उसमें सब बताएंगे, और किक वगैरह की सेटिंग, और अपनी जो होती टाइमिंग वगैरह, टैबलेट वगैरह सब बताएंगे स्टेप बाय स्टेप। आप लोग चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर करना हमारे चैनल को। और आपकी जो भी प्रॉब्लम हो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपकी समस्या का समाधान करेंगे और उस पर बनाएंगे वीडियो। तब लगा रहे हैं हम पल्ला, ये सेंटर पल्ला जिसको बोलते हैं क्रैंक केस। ये होता है क्रैंक केस लेफ्ट हैंड। हल्की से अपन लगाएंगे हथौड़ी की चोट और बैठा देंगे इसको। तो ये हमारे रहे इसके इंजन वाले बोल्ट, जो कि हमने लगा दिए हैं मैग्नेट पे। और हमने जो भी खोले हैं इसके मैग्नेट के पल्ले के, क्लच चैम्बर के, उसके बोल्ट उसी में रख दिए ताकि हमें आसानी मिल जाए ढूंढने में। तो ये हमारे रहे पूरे इंजन वाले क्रैंक केस के बोल्ट, जैसे कि आप देख रहे हैं। ये बाहर लगते हैं पूरे, और अंदर लगाएंगे हमारे तीन बोल्ट जो होते हैं नए नए मैग्नेट के अंदर लगते हैं। बाकी आपको बाहर तो पता ही हैगा। ये लगते हैं 8 नंबर की टामी से। 8 नंबर की टामी की हेल्प से अपन खोल लेंगे इसको और फिट भी कर देंगे। आप लोग भी चाहते हैं भाई हम कुछ सीखना हैगा तो कमेंट करें, और हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब। आप जिस टॉपिक पे बताओगे वीडियो बनाना है हम बनाएंगे, उसमें आपको सिखाएंगे। तो उसको हमारे बोल्ट को लगा के पूरा फिटिंग कर देंगे जल्दी जल्दी। थोड़ा हमारा वीडियो शॉर्ट भी रहेगा और थोड़ा फास्ट भी रहेगा, ताकि टाइम ज़्यादा ख़राब ना हो हमारा। तो हमारा सिंपल सा प्रोसेस है इंजन का। क्रैंक वगैरह सीज हो गई है, आप देखे ही होंगे, और इसके शॉर्ट वगैरह भी अपलोड करे हमने। आपको मिल जाएगा पार्ट्स कितने के हैं, कितने की प्राइस हैगी, क्या क्या सामान डलता हैगा, सब देखे शॉर्ट में पड़ा हुआ हमारा। और लास्ट में भी हम
दिखाएंगे आपको क्या सामान लगा क्या नहीं लगा। तो वीडियो बने रहे एंड तक आप लोग, बिल्कुल स्किप ना करें, कुछ सीखने को मिलेगा आपको। ये हमारा क्रैंक वाला पल्ला फिट हो चुका है, सिंपल सा प्रोसेस है। क्रैंक फ्री, शाफ्ट फ्री हमारी। इसके अब किक वाली हम लगाएंगे इसमें हम वो एसिड, इसका हेड और ब्लॉक रखा किनारे ये हम फिट करेंगे। आपको बताएंगे सेटिंग वगैरह कैसे करना है इसकी। ठीक है दोस्तों, इसका अब लगाएंगे लाग। इसका पल्ला तो फिट हमारा हो चुका है, गैसेट वगैरह लागे पूरा फुल लॉक कर दी है हमने। और रही इसका ये खांचा, इसमें आता है निशान इसमें, जैसा कि आप देख रहे हैं, दिख रहा पॉइंट आपको, बिंदी बिंदी वाला पॉइंट, प्लस यहाँ पर लगता है खांचा आता है, दिख रहा है, इस खांचे में जाएगा। इसको हम लगा के फिट करके बताएंगे कि कैसे चलना चाहिए फिर ये बनी है ऐसी। ठीक है दोस्तों, तो गाइस इस किक लग चुकी हैगी। तो हम क्या करते हैं, इसके बाद हम लगाएंगे इसका पिस्टन और रिंग। ठीक है, ये कंपनी का ब्लॉक है, ये पिस्टन वगैरह इसका, और इसकी पिन वगैरह ये हैगी, और लॉक है, डबल पिन सलेंसर की पैकिंग। ये ब्लॉक कंपनी का न्यू है। इसके रिंग कैसे डालते हैं, उसके बाद हम धो ले पेट्रोल से, इसको वॉश कर ले पहले, बताते हैं फिर आपको हम। तो दोस्तों इसका पिस्टन रहा, ब्लॉक तो ये हमारा नया आएगा, ये कंपनी का ही पेन पिस्टन है हमारा। ये आप देख रहे हैं टॉप वन कहाँ आएगा चेक कर लो, ये आएगा हमारे साइलेंसर साइड में। ठीक है दोस्तों, और टॉप 2 आता है हमारे कार्बोरेटर साइड में, जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में। और जो उसके रिंग होते हैं मेन वाले ऑयल रिंग, जैसे कि आप देख रहे हो खांचा वाला, एक ये वाला हो गया साइड में, एक ये हमारा हो गया बीच में, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये दिख रहा है आपको, ये साइड में ये नमस्ते दिख रहा है आपको उल्टा, ये उल्टा नमस्ते लगा हुआ है। फर्स्ट वाला रिंग अपना इस तरफ आएगा, और जो जाली लगा है धारी वाला ये सेंटर में आएगा बीच पे, और ये वाला लेफ़्ट में आएगा। तो 1 2 3, और उसके बाद देखेंगे अपन, ये दिख रहा है आपको टॉप 1 साइलेंसर के साइड आएगा, और ये टॉप 2 हमारा आएगा कार्बोरेटर के साइड आएगा, जल्दी टॉप 2 दिख रहा है आपको। ठीक है दोस्तों, तो इसका हमने लॉक लगा चुके हैं पहले, ये लॉक हमारा लगा हुआ है। इससे गजन पेन वगैरह पड़ी नीचे, इसको हम लगा देंगे। गजन पेन इसकी है, लॉक पिस्टन की, ये कंपनी ब्लॉक में सब आता है, कंपनी के पार्ट्स रखे हुए हमारे पूरे टोटल। इसको हम और फिट करने का तरीका क्या है, पूरे हाथ साफ़ होना चाहिए, जैसा कि आप देख रहे हैं हाथ, देखें ना वाइट देख रहे हैं आप, पेट्रोल से वॉश करके पूरा हाथ हमारे साफ़ होना चाहिए, तब हमें फिट करना आएगा। ऐसा ना हो आप फिट करें आपके हाथ गंदे हों। धुआं मारने का वजह की ये भी होती है हमारी, जो धुआं मार जाती है गाड़ी, हमारे हाथ में डस्ट वगैरह होती है कि गंदा हाथ होता है, हम पिस्टन लगाते हैं हाथ को। जब भी हमें फिट करना है पिस्टन या ब्लॉक इसका रखा हुआ कंपनी का, पूरा हमें पेट्रोल से वॉश करके ही फिट करना है, चाहे कंपनी का क्यों ना है। कंपनी ब्लॉक में कई बार कचरा आता है, ये दिखे दाएँ दिखे आपको ब्लॉक में ये पड़ा दाना, इसको भी हम वॉश करेंगे पेट्रोल से और फिट करेंगे। इसके बाद फिट करके बताएंगे आपको, सिंपल तरीका तो है ही। इसमें क्रैंक है, क्रैंक के बोल्ट लगे हुए हैं, जैसे कि आपको बताइएगा, ये लगे हुए हैं बोल्ट इसके साइड में, 1 2 3, बाकी सब लगे हुए बाहर। सिंपल तरीका, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसकी सिम डलती है गियरों में, एक सिंपल आपने देखा ही है पहले ही। किक में कोई असर नहीं होती है कि किक का स्पिन डलता है अंदर, आपको बताइएगा, आपने देख चुके हुए। और हमारी किक में होता है खांचा में बैठती है किक, एक होता है लॉक उसमें, उसके अलावा तो कुछ नहीं होता है। तो इसको हम फटाक से ब्लॉक धो के उसको फिट करेंगे। पैकिंग वगैरह लगा के, कोई पैकिंग कंपनी की आई है, पैकिंग वगैरह हमारी पड़ी हुई है, पैकिंग इसकी कंपनी की हेड की और ब्लॉक की। दोस्तों तो इसको हम ब्लॉक धो ले, इसको हम और लगा के बताएंगे आपको कैसे फिट करना है इसको। तो हमने इसको पेट्रोल से वॉश कर लिया, इसको बेहतरीन पेट्रोल से जो डस्ट वगैरह था, जो कचरा था, पूरा साफ़ हो गया है। इसमें हम हल्का सा ऑयल लगा के पहले पिस्टन लगाते हैं, इसका लगाएंगे ऑयल। तो गाइस हमने इसमें डाल ली है ऑयल डाले हमने अच्छी कंपनी का, जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में। ये अपना मॉडल का ऑयल है, जो डलता है डोमिनर वगैरह में डलता है।
हमें अच्छी क्वालिटी का ऑयल भी यूज़ करना है। इससे ही फ़र्क पड़ता है हमारे इंजन में, जैसे कि आप दिखाइए बेसन लगा दी इसमें अच्छी क्वालिटी का ऑयल, इससे ही फ़र्क पड़ता है हमारे इंजन में, साउंड में और परफॉर्मेंस में। गाड़ी जल्दी धुआं मारती नहीं है। अब जब भी आपका गाड़ी का काम होता है तो आपको डलवाना अच्छी क्वालिटी का ऑयल डलवाना है, अच्छी क्वालिटी, बेटर से बेटर। कई भाई क्या करते हैं, भाई डलवाते फिर सस्ता ऑयल डलवाते हैं, 8,000 10,000 इंजन में लगने के बाद डालते कितने का ऑयल है, 250 रुपये का, 200 रुपये का, 300 रुपये का सस्ता वाला ऑयल। भाई कैस्ट्रॉल की ब्रांड आती है, कैस्ट्रॉल डालो आप अच्छी कंपनी का, कैस्ट्रॉल वगैरह आता है, पावर वन आता है, आजकल कंपनी का ऑयल वगैरह भी आने लगे, कंपनी का ऑयल डाल दो आप। या कैस्ट्रॉल आता है, कैस्ट्रॉल का एक्टिव डाल दो आप, वो भी अच्छी क्वालिटी आती है ऑयल की। कैस्ट्रॉल एक्टिव है, मतलब ब्रांड तो बहुत सारी है, जो अच्छी चलती है बता रहे हैं आपको। कैस्ट्रॉल एक्टिव डाल दो, चलता अच्छा है। हर बार एक ऑयल पकड़ लो आप लोग, जो डालते हो ऑयल एक ब्रांड पकड़ लो, डलवाना आपको हमेशा ही है एक ब्रांड, चलने दो लाइफ टाइम। डलवाते हो सर्वो, चलने दो लाइफ टाइम। डलवाते हो कैस्ट्रॉल, चलने दो लाइफ टाइम। डलवाते हो कंपनी का ऑयल, चलने दो ऑयल। एक ब्रांड चलाओ, अच्छा होता है इंजन के लिए भी और आपके लिए भी। तो इसका हम लगाएंगे ब्लॉग, उसको आप वायरिंग तो बैठ चुके हैं, आपको बताया भी हमने में ढालना कैसे है। और इसका जो आपको लेपिंग करते हैं, जब बोर करवाते हैं अपन पिस्टन, तो हमारा वीडियो डाला हुआ है लेटेस्ट में भी डाले हमने एक्टिवा का। ब्लॉक को पिस्टन बोर करवाते हैं, लेपिंग कैसे करना है, पिस्टन फ्री कैसे करना, सफाई कैसे करना है, वो डिटेल वीडियो डाला हुआ है उसमें हमारा, आप लोग दे सकते हो उसमें जाके प्ले लिस्ट वगैरह में। और उसका लिंक हम डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में, डाल देंगे। फिट करने के बाद इसको चलो अपन लगाते हैं इसका ब्लॉक, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे आपका। तो हमने इसका ब्लॉक लगा दिएंगे, बड़ा सिंपल तरीका ब्लॉक लगाने का। ब्लॉक देख रहे हैं आप देख सकते हैं खांचा इसका, ये वाला एरो जो होता है खांचा कटिंग वाला होता है, जो ऊपर की तरफ आएगा हमेशा इन लिखा होता है। कई बाइक में इन भी नहीं आता है, इसमें एक खांचा आएगा सिंपल, नीचे का खांचा आएगा। ठीक है दोस्तों, और इसके बाद हम आएंगे इसकी हेड वाली पैकिंग, बताएंगे फिर आपको क्या लगता है उसमें। तो दोस्तों इसकी हेड पैकिंग हमने डाल दी हैंगे, और डाल बनाती है इसमें एक इस तरफ और एक इस तरफ। तो इसका हेड हमारा कंप्लीट है। हेड को हम साफ करके फिट कर देंगे। बॉल तो हमने पहले बैठा चुके हैं इसके हेड के बॉल, जो हेड के बॉल ये कंपनी के डले हेड के बॉल हमारे, आपने शॉर्ट वीडियो में देख लोगे कितने इसका प्राइस है। तो इसका हेड लगाएंगे, इसका हम सिंपल तरीका है हेड का, हमको ये लेना है हेड और सिंपल फिट कर देना इसको ऐसे। ये हमारा सिंपल तरीका हेड का, और इसके अलावा कुछ नहीं करना है हमें। और इसके आते हैं बोल्ट नट आते हैं 12 नंबर के नट वाशर, और रॉकर की सिंपल इसकी है सिंपल। रॉकर बाहर निकालना हो आपको तो 8 नंबर के लगे हुए बोल्ट ऊपर, सिंपल है। इसके हेड के वाल के स्प्रिंग अपने हाथ से दबाने में बैठ जाते हैं। और इसका पुलर भी आता है, सिंगल स्प्रिंग तो अपन हाथ से उठा देते हैं। तो पुलर तो मैंने बाद रखा है, पूरे पेटी भर के रखोगे पुलर, इसकी बात नहीं है। तो ये सिंपल स्प्रिंग जितने भी आते हैं अपने हाथ से दबा के नॉर्मल बैठ जाते हैं, उससे कोई परेशानी नहीं है। तो हम लगाते हैं इसके नट पूरे, रखा हुआ पूरा आइटम इसका, कवर वगैरह नीचे रहे इसके नट वगैरह और वॉशर। जल्दी इसको दोस्तों फटाक से उठा के लगाते हैं, वीडियो लंबा नहीं करते हम दोस्तों। इसके रहे वॉशर, नट, 2 स्टार्ट हम जल्दी से कस देते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। तो गाइस इसको हमने भी टेम्परेरी लॉक कर दिया है क्रॉस बाइक क्रॉस में। जब भी आप कसते हो कोई भी गाड़ी का हेड, या आप देख लो टिप क्या है, इसकी टिप्स दे रहा हूँ मैं आपको इसकी। आपको कसना कैसे, आप हेड अपने डालते हो, मतलब आप कुछ भी करते हो, हेड में काम करते हो, इंजन में काम करते हो, या कुछ भी काम करते हो, कोई भी गाड़ी काम करते हो, एनीथिंग, आपको कसना कैसे आएगा, एक ये वाला और एक ये वाला, एक ये और एक ये, मतलब कि क्रॉस में कसना हमको, ताकि कोई बॉक्स हमारा नीचे या तिरछा वैसा न रहो, क्योंकि एलुमिनियम होता है पूरा ये हेड वगैरह हमारा। हम यहाँ कस देते हैं तो हेड अपना
तिरछा हो जाता है। उससे भी गाड़ी में फ़र्क पड़ता है बहुत, फिटिंग में, फिनिशिंग में, साउंड में। जब भी आपको कसना हो तो क्रॉस बाई क्रॉस कसना है। हमने भी टेम्परेरी कस दिए हैं पूरे बोल्ट उसके, जैसे कि आप देख रहे हैं। अंदर भी लगा हुआ ये 8 नंबर के बोल्ट। बाकी इसको हम इंजन को चढ़ा के गाड़ी में फुल लॉक करेंगे, उसकी टाइमिंग चेन वगैरह डालते बताते हैं आपको टाइमिंग चेन कैसे डलती है। तो गाइस इसके हम टाइमिंग चेन तो सोच रहेंगे इसकी बॉडी में टांग के ही टाइमिंग चेन डालें, आपको भी देखने में आसानी होगी और हमको बताने में आसानी होगी आपको। ठीक है दोस्तों, पहले गाड़ी टांग लें इंजन में, इसका बॉडी में टांग दें इसका इंजन, तो बताएंगे टाइमिंग चेन डालते कैसे हम। ठीक है, तो गाइस हमने बॉडी में इसका इंजन लगा लिए, मात्र अभी 2 बोल्ट लगाए, एक ये वाला और एक नीचे वाला। दोनों लंबे आते हैं बोल्ट उसके, और उसका सिंपल और फास्ट तरीके में काम करेंगे इसका। इसमें टाइमिंग चेन, ब्लॉक वाला गियर, प्लस ये लगे गरारी छोटी छोटी, आप देख रहे हैं, जला के दिखाते हैं आपको फ्लैश में। ये वाले गियर, ब्लॉक के गियर, और कभी भी टाइमिंग चेन के आपको गियर डालना ही डालना है। सुई की आवाज़ आती है इसमें आवाज़, अपन को प्लस ये वाला गियर, सारे गियर डाल के बताएंगे आपको। ये 12 नंबर का लगा हुआ है बोल्ट, 10 नंबर का लगा हुआ है ये वाला, 12 नंबर की गोटी हैंडल, 12 का रिंग पाना, 12 नंबर की टामी, 10 नंबर की टामी, 10 नंबर की गोटी हैंडल से आप खोल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जल्दी से हम खोल के गियर चेंज करके टाइमिंग चेन डाल के और उसको बताएंगे यार आपको टाइमिंग कैसी है। तो गाइस आप इसको देख लो, MRP चेक कर लो आप। ये है 84 का, ये हो गया ब्लॉक वाला गरारी, ये अपनी लेगी ब्लॉक में। ठीक है दोस्तों, इसको रख लेते हैं यहाँ पर अभी हम। और ये है अपना 42 रुपये का रूलर कैम चैन की गरारी ये वाली, जैसा कि आप देख रहे हैं इस वीडियो में। इसको रखते हैं ट्रे में अपन। और ये हमारा रूलर चैन गाइड वाला है, 56 रुपये MRP है इसकी। ये गरारी वाली आएगी हमारी, ये लगी आपकी जो पल्ले में। और ये रही हमारी टाइमिंग चेन है अपनी कितने रुपए की, 116 रुपये की टाइमिंग चेन है। तो आपको कंपनी की डालना मेरे भाइयों। प्राइस देख रहे हो कितना आएगा, 116 रुपये MRP। आप लोकल लोग 150 की मिलेगी आपको। आप लोग क्या करते हो, लोकल पार्ट डलवाते हो गाड़ी में, आपको डालना है कंपनी का जेन्युइन पार्ट्स। देखो सस्ता कितना आएगा, आपका कंपनी का सामान ओरिजिनल जेन्युइन पार्ट्स लगेगा आपकी गाड़ी में। तो आपको डालवाना क्या, कंपनी का जेन्युइन पार्ट्स। फिटिंग वाला फिटिंग करने का चार्ज लेगा वो, आपको उसमें फर्क पड़ने वाला नहीं है उसमें। आपको फिटिंग करने वाला जो भी फिटिंग ले, 200 300 400 जो भी ले, जितनी चार्ज उसका हो, आपको उससे मतलब नहीं है। आपको डालना है कंपनी का जेन्युइन पार्ट्स। आप कंपनी डालोगे फिटिंग चार्ज उतना ही ले रहेगा। ठीक है दोस्तों, हम ला के फिट करेंगे, बताएंगे आपको फिर हम कैसी टाइमिंग करना है इसकी आपको। तो गाइस हमने इसकी टाइमिंग चेन प्लस गियर, ये लगे गियर, गरारी इसकी और ब्लॉक वाली गरारी और टाइमिंग चेन इसकी हम डाल दी हैं। पुराना पड़ा हुआ ये अपना, ये गियर निकला पुराना वाला, ये पूरा खुल चुका है गोल गोल, ये टाइमिंग चेन। ठीक है दोस्तों, तो इसकी क्या होती है टाइमिंग इसके हम कैसे मिला सकते हैं बिना मैग्नेट देखे। तो सिंपल सा फंडा इसमें ये हैगा, सिंपल आप लोग गौर से देखो। जो होता है क्रैंक वाला गाला, ये अपने जहाँ बैठती है अपनी क्रैंक वाली की का सेंटर, इस पल्ले में देखा आपको निशान, ये दिख रहा है अभी, दिख रहा है निशान, ये गोल वाला पल्ले, ये कलर जो हैगी, ये कलर नहीं है आपकी, ये आपकी टी है। ये वाला है सेंटर, ये सीधी जाएगा, आपको सीधा जाएगा ऐसे। ये सेंटर दिख रहा है आपको, ये सेंटर जाएगा सीधे ऐसे। ब्लॉक के सीध में ये गियर के सीध में ये सीधा बोर्ड में सीध जाके सीधे जाएगा ये आपकी जाएगी टाइमिंग। जैसे कि आप देख पा रहे हैं टाइमिंग होती है इसकी सेंटर, बिना मैग्नेट दिखाए, बिना मैग्नेट लगाए उसका, बिना टी मिलाए या खाँचा मिलाए, सिंपल और बड़ा आसान तरीका है टी मिलाने का। ये कोई सी भी गाड़ी हो आपकी XYZ, कोई सी भी गाड़ी हो, सबका प्रोसीजर, एक्टिवा हो या मोपेड वाली स्कूटी, कोई भी स्कूटी हो या कोई भी बाइक हो, सिंपल तरीका ये होता है। गाला इसका होता है टी वाला गाला, सेंटर में लगा पूरा सीधा, पूरा सेंटर से सीधा मिलता है, पूरा सेंटर मिलेगा सीधा। आप टी मिला लोगे कोई भी गाड़ी की XYZ दोस्तों। फिर इसके से बोर्ड लगाते हैं और टाइमिंग टैबलेट वगैरह सेट करेंगे हम 0.5 mm और 0.5 mm
सिंपल तरीका आता है ये नॉर्मल बाइक का। 150 तक अपन कर सकते हैं इतना। 150 तक कोई भी गाड़ी आती है कि 0.5 mm 0.5 mm दिक्कत नहीं करती है कि ये दिक्कत करे 6 कर सकते हैं अपन 0.6। ठीक है दोस्तों, इसको अपन रखना आएगा कितना 0.5 mm। इससे आपकी गाड़ी पिकअप एवरेज गाड़ी की सेटिंग वगैरह सब अच्छी रहती है इसमें। तो इसकी हम टाइमिंग वगैरह लगाते हैं, टाइट करेंगे, ऊपर का लगा के सेट करेंगे टैबलेट वगैरह, बताएंगे फिर आपको नेक्स्ट क्या करना है। तो गाइस ये भी इसकी पार्ट्स रहेगा, इसको हम बोलते हैं पुश रॉड। इसका क्या नाम है पुश रॉड, कुछ लोग बोलते हैं बांसुरी। तो इसका सिंपल काम क्या होता है, ये अपन डालेंगे इसको नीचे यहाँ से, ये हमारी पुश रॉड ऊपर आ गई है और ये वाला इसमें आएगा स्प्रिंग सिंपल सा, और इसका बोल्ट आएगा अपना। हम लगा ले बोल्ट, देख ले कहाँ पर आया, यहाँ पर रखा पल्ले का बोल्ट, आपको लगा के दिखाएंगे हम। तो गाइस इसका ये रहा स्प्रिंग बोल्ट और कॉपर वाली वाशर। ठीक है दोस्तों, सिंपल तरीका है, इसको हमें डालना इसके अंदर, ये बना हुआ है होल और लगा देना है। तो गाइस इसको मैं फिट कर दिए हैं इसकी उस राड को 14 नंबर के बोर्ड पाने से। इसका हम लगाएंगे अब ज़्यादा गियर और मैग्नेट वगैरह। तो इसके बाद आपको दिखा देंगे टाइमिंग इसकी क्या होती है कि मैग्नेट लगाने के बाद भी और ये बिना मैग्नेट लगाने के बाद भी। सिंपल ट्रिक है, आप लोगों को शायद ये वीडियो देख के अच्छा लगे। ये रही इसकी टाइमिंग टी प्लस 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 प्लस, ये है सिंपल तरीका है इसका। सेल्फ वाला गियर, नट वाशर, पूरा क्लियर टाइमिंग है इसकी। दोस्तों इसके टैबलेट हो चुके हैं सेट। ये साइड प्ले, इसकी भी साइड प्ले 0.5 mm की आप देख रहे हैं, ये साइड प्ले, ये साइड हिला ना, साइड प्ले ये भी हमारा साइड प्ले है। गिट्टी देख लो आप, गिट्टी आ रही है पूरी अच्छा मिला हुआ हमारा। इसका लगा देंगे हेड कवर ये वाला, साफ करके लगा देंगे हेड। तो गाइस इसका हमने हेड कवर टाइमिंग चैन वाला कवर फिट कर दिए हैं। टाइमिंग चेक कर लिया आपने, टाइमिंग कैसी होती है, टैबलेट का सेट कैसे करते हैं। सिंपल तरीका उसका सेट करने का हमारा, सिंपल सा लॉजिक है, आपको पता ही है, बता दिया मैंने आपको। 0.5 mm 0.5 mm कोई भी गाड़ी हो 150 तक उनका सेट करना हमको ऐसा ही। और भाई और गाड़ी के हिसाब से, जैसे गाड़ी जरूरत मांगती है हमारी रेसिंग के हिसाब से, और भी इसको हम सेट कर सकते हैं। जो सिंपल सेटिंग आती है हमारी 0.5 mm। ठीक है दोस्तों, टाइमिंग चेक कर लिया आपने, टाइमिंग भी सही है इसका। सिंपल मैग्नेट निकाल के भी, मैग्नेट लगाने के बाद भी टाइमिंग सेट कैसी होती है, सिंपल तरीका है। मान लो आपको आसान नहीं दिखता हैगा, सिंपल तरीका आपको देख लियो, या आपको सिंपल गाड़ी टैबलेट सेट करना हो, लगा पल्ला आपका ये शो नहीं हो रहा, तो आपको खोलना उसका प्लग, डालना उसमें पेचकस। जैसे ये सिंपल देख लो आप, पेचकस हैगा, अपन डालते इसको अंदर, जब अपन मैग्नेट घुमाएंगे ऊपर नीचे, पेचकस ऊपर नीचे जाएगा, जहाँ जाएगा नीचे नीचे जान दो उसको, जैसे ही ऊपर आएगा, जैसे पेचकस जैसे ऊपर आता है ना, उतना ही रुक जाना है हमको, वो ही टॉप हो जाएगा पूरा टाइमिंग की। एक तरीका ये है अपना। तो दूसरा तरीका और हैगा, अपन जब खोलते हैं इसका हेड कवर, तो कैम की सेंटर में ला सकते हैं अपन, सेंटर उसका ऊपर होना चाहिए टाइमिंग का। दो उठा हुआ देखिए, अब जानते हैं मैकेनिक वही जानते हैंगे, सेंटर से उठा होता है ऊपर, जहाँ उठा होगा वहाँ टैबलेट ढीले हो जाते हैंगे दोनों साइड के। एक साइड के ढीले होते हैंगे, तो आप लूज़ कर लो उसको, या इसको लूज़ कर लो सेंसर वाले को या कार्बोरेटर वाले को। लूज़ करने का धुआं के चेक कर लो, जहाँ फिर दोबारा लूज़ होगा अगेन आपको वहाँ सेट करना है। सिंपल प्रोसेस इसका। तो इसकी पैकिंग वगैरह है कि साफ़ करना पड़ेगा, तो हम छोड़ते हैं यहीं पर इसको हम लगाएंगे क्लच। क्लच की फिटिंग कैसी है, क्या लगती है उसमें वाशर,
प्लेट डालेंगे। आपको ये प्लेट दिखाया था आपको, ये प्लेट कितने की इसकी, क्लच प्लेट कंपनी की ओरिजिनल जेन्युइन पार्ट्स होंडा का है। ये हमारा है, एक पीस है इसका 175, उस पर लगती कितनी है 4 पीस। हमारा पैकेट वहीं पड़ा हुआ हैगा, 2-3 हो गए, एक आध पैकेट और पड़ा हुआ यहाँ पर। ये हो गया, ये हो गया। इसका पीस इसका अलग आता है, ये वाला, इसमें एक पीस इसका अलग आता है। ये हमारी हो गई प्रेशर प्लेट, ठीक है दोस्तों। और इसके बाद ये हमारा ये कटा हुआ है हल्का सा, इसको बोलते हैं सेंटर। जैसा कि आप देख रहे हो सेंटर, कुछ लोग बोलते हैं व्हील, कुछ लोग बोलते हैं हाउसिंग। तो भाई हर मैकेनिक की भाषा अलग होती है कि तो अपने ले आके दोनों इसका हब व्हील या क्लच हब या सेंटर। सेंटर आप देख चुके हो, सेंटर इसका है 316 रुपये का। इसको बोलते हैं हब, इसको हम डालेंगे नहीं, ठीक है, सर्दी के नारे अपन ने। ये इसका रहा सेंटर, इसको बोलते हैं अपन व्हील, 4 खुट्टी वाला व्हील, जो कि इससे हल्का निशान आ गया है। निशान आ गया तो डाल दो, उससे कि अपनी प्लेट की सर्विस और लाइफ बढ़ जाती है। कि हल्का चला सकते हैं वन, लेकिन फिर भी डाल दे रहे हैं भाई, कस्टमर ऐसा है बोला भी हम गाड़ी चलती ज़्यादा हमारी 100 किलोमीटर पर डे, तो कुछ भी इसमें कंप्रोमाइज़ नहीं करना है, आपको जो लगे सब डाल देना है इसमें। दोस्तों इसका फिट करेंगे क्लच, और कैसे खोलते हैं, मतलब कैसे फिट करते हैं, क्या वासर होती है बताएंगे आपको। तो दोस्तों ये इसकी गियर सॉफ्ट, आप देख लो, इसमें एक आती है इसमें वॉशर, देख लो, ये एक आती है इसमें वॉशर आती है, आप देख लो वॉशर आती है इसमें, और सेम वॉशर डलती किक में। जब भी आप इंजन खोलो इसका, ये वाली वॉशर किक में मत डाल देना। कई बार क्या होता है, उसमें वॉशर तो आती है नहीं, कुछ गाड़ियों में आती हैगी, तो अपन इसमें लगाएंगे वॉशर जो लग के आई थी। कई बार क्या होता है, वॉशर अपन लगा देते हैं वाली किक में, तो किक जाम हो जाती है इसकी, किक काम नहीं करती हैगी। तो हमारी सिंपल तरीका इसको डाल देंगे पहले, इसको गियर शाफ्ट को। ये हमारी शाफ्ट बैठ चुकी है, ठीक है, ये हमारी शाफ्ट बैठ चुकी है। सिंपल तरीका इसका ये है। तो गाइस पूरा सामान हमने ट्रे में पलटा लिएंगे, रैम कर लेते, ऊपर नीचे जा रहा है वो, रैम को ऊपर कर ले हम। तो दोस्तों पूरा सामान हमने रख लिया ट्रे में इसका। बताते हैं इसकी होती है की, जो कि लगती है क्रैंक में, ये होता गाला ऐसा क्रैंक वाला, इसको बैठा देंगे इसमें, ठीक है दोस्तों। और इसका क्या लगाएंगे हम, इसका आएगा प्राइमर गियर। प्राइमर गियर इसका ये पड़ा हुआ प्राइमर गियर इसका, इसको हम साफ़ कर लेंगे कपड़े से। चलो वीडियो लंबी ना हो तो काट देते हैं इसको हम कुछ देर। तो दोस्तों ये होता है प्राइमर गियर, ये हमारा जो होती है कि कई बार चलाने में खों करती है ना गाड़ी, ये चलने में ज़्यादा साउंड आता है, साउंड। ये गियर डालना है आपको। ये गियर होता है ज़्यादा 250-300 रुपये का, जिससे इंजन का नॉइस आपका 0 हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये गियर दोनों एक सा है, तो सिंपल डालेंगे इसको हम। ये रहा हमारा प्राइमर गियर, सिंपल ऑयल वाला पंप मिला के इसको बैठा देंगे हम। ये हमारा गियर बैठ गया है, ठीक है दोस्तों। ये गलती कर दी हमने, इसको निकालेंगे बाहर, मिला के इसको निकालेंगे बाहर, फिर लगाएंगे इसको हम। ये इसका आता है वाशर, वाशर को लगा के बिठाएंगे हम इसको क्रैंक की हिस्से में इसको। तो दोस्तों गलती इंसान से होती है, ऐसी कोई बात नहीं है कि इसको लगा दी हमने। अब लगाएंगे इसका प्राइमर गियर साफ़ करने के बाद, ठीक है दोस्तों। हम लगा दिए हैं इसकी वाशर इसकी, अब लगाएंगे प्राइमर गियर। क्योंकि गलती इंसानी से होती है कि हम भी इंसान ही हैं। तो सिंपल इसको गियर बैठा के लगा देंगे। वीडियो लंबा ना हो, थोड़ा फास्ट करते हैं। तो गाइस इसका हमने प्राइमर गियर और उसका कॉम लगा दिएंगे। और ये साफ्ट क्लच साफ्ट में क्या आएगा, क्लच साफ्ट में एक आएगा डिस्टेन वाला, जिसे देख लो आप, बड़ा हैवी डिस्टेन लगा हुआ है इसमें।
सिंपल लगाना है इसको हमें इसमें ये, ठीक है दोस्तों। इसका क्या लगाना है हमें, कटोरा, क्लच सा कटोरा, सिंपल कटोरा हमें इसको लगा देना है। ये हमारा हो गया, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये देख लो सेंटर भी इसका आ गया बराबर, ना आगे ना पीछे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद क्या आएगा इसमें, ये आएगी इसकी वाशर। वाशर देख लो, ये क्लच की हो गई, इसका वाशर ये मोटा वाला, ये वाशर आएगा इसका, ये हम ला देंगे पल्ले में, सिंपल हो गया। अब प्लेट वगैरह खोले, बताते प्लेट खोल के हम आपको। ये रही इसकी क्लच प्लेट, ठीक है दोस्तों। एक क्लच प्लेट, एक पैसा प्लेट लगा देंगे इसे हम, लगा के फिर बताएंगे वो जल्दी आपको, वीडियो जाके लंबा ना हो आपका। एक क्लच प्लेट, एक पैसा प्लेट, एक क्लच प्लेट, एक पैसा प्लेट, लॉक्स लगा के दिखाएंगे आपको। ये हमारा हो गया फिट, क्लच प्लेट, पैसा प्लेट। इसको हम लगा देंगे फास्ट में और कस के बताएंगे सर, इसको हम कस दें तो दिखाएंगे इसको। बैठ गया हमारा, क्या लगेगा इसमें, एक वाशर, एक नट और ये स्प्रिंग वगैरह, और इसमें लगेगा हमारी क्या, एक ओरिंग और एक डबल पिन लगेगी इसमें, डबल पिन की पड़ेगी, याद रखना, ओरिंग डबल पिन। तो गाइस इसको हमने पूरा लगा दी हैं, स्प्रिंग चारों तरफ के, स्प्रिंग बोल्ट सब लगा दी। उसको बैठाना आपको मिला के हैगा, और इसके स्प्रिंग बैठाना आपको मिला के, ताकि प्लेट टूटे ना। ठीक है गाइस, तो इसको हम पूरा फुल कस के सब लगा देंगे, और उसका नट वगैरह कस देंगे पूरे, और इसकी होती वाशर वगैरह, और ये रही 19 की गोटी से हम लॉक करेंगे इसको। प्लस ये रास्ता गियर कहाँ गया, ये रास्ता कवर इसमें लगा के 10 नंबर के बोल्ट से लॉक कर देंगे। ठीक है गाइस, और इसके बाद जल्दी बोर्ड लगा लें। थोड़ा सा लंबा वीडियो हो चुका है हमारा काफ़ी, तो थोड़ा फास्ट कर रहे हैं जल्दी जल्दी। 10 नंबर के बोर्ड आते 3 ठो, इसको हम 10 नंबर की टामी से कसेंगे और उसको लॉक कर देंगे। जल्दी जल्दी लगा लेते हैं इसको हम। और दोस्तों, आप लोग भी नए हों चैनल पर, सब्सक्राइब ज़रूर करना हमारे चैनल को, लाइक कमेंट जरूर करना। इसकी रहा वाशर और प्लस डबल पिन लगा चुके हमने, इसका हम लगा दिए पल्ला, पल्ले के बोल्ट लगा देंगे। पल्ले के बोल्ट जो रहे हमारे सारे बोल्ट क्रॉस बाई क्रॉस कसेंगे हम पूरे लगा के, इसमें चालू करेंगे गाड़ी और ऑयल डालेंगे। ऑयल डालते कौन सा सब बताएंगे आपको। ठीक है, ये हमारा पूरा मैग्नेट तो कंप्लीट हो गया है। कार्बोटा का नट बोल्ट लगा लें और इसके पाइप लगा दें। पाइप लगा 10 नंबर के बोल्ट आते हैं, स्टार्ट करेंगे, आपको सुनाएंगे साउंड, और इसकी ऑयल सील वगैरह भी हम डालेंगे चैन लगा के। इसका हमने पूरा फिट कर चुके हैं, इसका पल्ला वगैरह भी लगा दिएंगे। उस तरफ से मैग्नेट पल्ला भी दिखा देते हैं, वो सब कस गया है हमारा। मैग्नेट पल्ला भी लगा दी है हमने, और इसकी ऑयल सील वगैरह सब डाल दी, पड़ी हुई है ऑयल सील जे डाल दी। अब डाल रहा है उसमें अपन ऑयल, इंजन वाला ऑयल डाल रहा है अपन कैस्ट्रॉल का। ये कैस्ट्रॉल का इंजन हम खुल चुके हैंगे, फिर अपना 20W40 ये हम डाल रहे थे इंजन ऑयल। याद आया, उसका भी वीडियो बना के दिखा दे आपको डालना कौन सा गाड़ी में ऑयल। तो गाड़ी को हम स्टार्ट करके, मतलब कि इंजन को पहले अपन फुल टाइट कर देंगे। फुल टाइट करने के बाद हम करेंगे स्टार्ट। तो आप लोग जब भी इंजन में काम करवाएं, अदरवाइज़ ना करवाएं, या सिंपल गाड़ी की सर्विसिंग करवाते हैं, तो आप लोगों को क्या करना है, अच्छी क्वालिटी का ऑयल डालना है आपको, क्योंकि अच्छी क्वालिटी का डालेंगे तो हमारी सर्विस इंजन की अच्छी मिलती हैगी। तो हम डाल रहे हैं इसमें कितना अपना 900 ml 20W40। इसका मतलब क्या होता है 20W40 का, इसका हमने वीडियो बनाए हैंगे, शॉर्ट में देख सकते हैं आप लोग प्ले लिस्ट में जाके। तो गाइस, इसका तो हमने ऑयल डाल दी इंजन वाला ऑयल, तो इसका गेज वगैरह लगा देंगे हम। और इसके बाद गाड़ी का जो भी है अपना नट बोल्ट, इसके लूज़ पड़े हुए हैं, इंजन कसना पड़ेगा फुल उठा के। इसके बाद लगाएंगे क्या नेक्स्ट, इसका लगाएंगे साइलेंसर। हम साइलेंसर लगा देंगे। इसका साइलेंसर के बाद गाड़ी स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करके आपको सुनाएंगे साउंड। जब हमने गाड़ी खोले थे आपने साउंड सुना होगा, गाड़ी की आवाज़ कैसी थी, और बनने के बाद आपको सुनाएंगे साउंड कि गाड़ी की साउंड सा कैसा आया,
अच्छा आया या अभी भी आवाज़ वैसा ही आएगी। तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर करना। हमारे चैनल को अपने दोस्तों भाई तक शेयर करना। जिनका गाड़ी में काम हो या करवाने की सोच रहे हों तो उनको शेयर कर देना। उनको मिल जाएगा नॉलेज वगैरह, क्या गाड़ी में काम करवाना है, क्या सामान डलवाना है। तो इनके लिए हेल्प वाली वीडियो हो सकती है इनके लिए। आपकी जो प्रॉब्लम हो, एनी बाइक, एनी गाड़ी की, 2 व्हीलर, 4 स्ट्रोक बाइक, स्कूटी हो या बाइक, आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। हम आपका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। अब गाड़ी करेंगे स्टार्ट, बताएंगे आपको। तो दोस्तों इसका इंजन हमारा हो चुका है रेडी। पूरा अपना इंजन ऑयल सब डाल चुके हैं अपन ने। पूरी इंजन फुल टाइट कर दी है अपने इंजन के बोल्ट फुल कर दी है अपन ने। और इस तरफ भी अपना फुल हो चुका है। वायर वगैरह लगाना तो लगा देंगे अपन, किक लगाना है। तो अपन गाड़ी करते हैं स्टार्ट और आपको सुनाते हैं गाड़ी का साउंड कैसा आया। आपने सुने थे पहले कड़कड़ाती रही, रेस लेने में कड़कड़ करती है आवाज़। गाड़ी हो चुकी थी सीज़। तो आपको सुनाएंगे हम साउंड कैसा आया, काम होने के पहले कैसा साउंड था और काम होने के बाद साउंड में क्या फ़र्क आया। तो हम गाड़ी करते हैं स्टार्ट अपनी और मारेंगे सेल बेस में अपन, ठीक है। तो दोस्तों गाड़ी साउंड अच्छा आया। गाड़ी का साउंड आप सुन सकते हैं। पहले साउंड कैसा आया गाड़ी में। तो दोस्तों साउंड इसका तो अच्छा आ गया है। जो क्रैंक की आती थी उसमें आवाज़ पूरी हो चुकी है ख़त्म इसमें। तो आप लोगों को भी कभी भी गाड़ी इंजन खोलते हैं आप लोग, तो हमारी रिकमेंडेशन तो यही है, आप लोग कंपनी में ज़्यादातर इंजन के जो आते हैं पार्ट्स वगैरह आपको डालना है कंपनी के ओरिजिनल जेन्युइन पार्ट्स। क्योंकि भाई मैकेनिक अपना चार्ज बराबर लेगा इंजन खोलने का, फिटिंग करने का। उसमें कुछ कंप्रोमाइज़ नहीं होता का। कुछ कर भी दे बात अलग है, लेकिन आप लोगों का भी इंजन खुलता है का, कोई भी बाइक का, कोई भी स्कूटी का, चाहे आपकी कोई सी भी मोपेड हो, एनीथिंग 4 स्ट्रोक बाइक, तो आपको इंजन के पार्ट्स हमेशा डालना है अच्छी क्वालिटी के, ताकि आपको अच्छी सर्विस, अच्छा पिकअप, अच्छा एवरेज, गाड़ी की सेटिंग सब बराबर मिलती है उसमें। मानते हैं थोड़ा ज़्यादा उसमें आता है बजट इंजन में, लेकिन क्वालिटी दमदार हो जाती है कि और सालों के लिए फुर्सत हो जाती है अपन। ठीक है दोस्तों, अपना पार्ट्स रहे अपने ये होंडा वाले ब्लॉकेट रही पुरानी वाली। हमारा वीडियो हो गया रेडी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।